उज्जैन में चारधाम अखंड आश्रम की राशि की हेराफेरी के मामले में कोर्ट के आदेश पर एफआईआर दर्ज की गई। महाकाल थाने में निरंजनी अखाड़े के महामंडलेश्वर शांति स्वरूपानंद महाराज मक्सी के ख्यात ट्रस्टी महावीर प्रसाद मानसिंह, ओम प्रकाश अग्रवाल व अशोक प्रजापति के खिलाफ धोखाधड़ी का केस दर्ज किया गया है। ट्रस्ट की राशि का दुरुपयोग की शिकायतें कोर्ट में की गई थी। दो निवासी फरियादी सोहिल पटेल ने बताया कि महामंडलेश्वर शांति स्वरूपानंद ने खुद को श्री अखंड आश्रम ट्रस्ट का अध्यक्ष बताकर आश्रम के कमरों को होटल की तरह चलाने के लिए 1 जुलाई 2022 को 3 लाख प्रति माह किराया व कुल कमाई में 50% की भागीदारी का अनुबंध पत्र बनवाया। प्रति माह हम लोग अच्छी कमाई करने लगे। इसके बाद मेरे द्वारा 13 माह में 1 जुलाई 2022 से 30 अगस्त 2023 के बीच सेठ मुरलीधर मानसिंगा यात्री निवास के नाम से खोले गए एक अलग पर्सनल फर्जी बैंक अकाउंट में 54,96,488 रुपए व अखंड आश्रम ट्रस्ट के खाते में 42 लाख जमा किए गए। वहीं 40 लाख का स्थायी निर्माण भी किया गया। महाकाल लोक बनने के बाद आ रही भीड़ को देखते हुए करीब हर माह 5 से 7 लाख रुपए माह की आय शुरू हो गई। इसके बाद उन्होंने 12 अक्टूबर 2023 को एक पत्र लिखकर अनुबंध निरस्त कर दिया। इन्होंने जिस लेटर हेड पर निरस्ती का पत्र लिख कर दिया उसमें शांति स्वरूपानंद कार्यकारी अध्यक्ष व युग पुरुष स्वामी परमानंद जी अध्यक्ष के पद पर छपा हुआ था। इधर मामले में महामंडलेश्वर शांति स्वरूपानंद ने कहा कि घनश्याम पटेल आश्रम पर कब्जा करना चाहते हैं। इसी के चलते वे षड्यंत्र रचकर एफआईआर दर्ज करवा रहे हैं। आश्रम हमने हमारे पैसों से बनवाया है, हम कैसे इसमें धोखाधड़ी कर सकते हैं। मानसिंगा जी की दोस्ती रही है लंबे समय से, 40 साल पुरानी। उन्होंने इसको किराए से दिया था तो 3 साल का एग्रीमेंट हुआ होगा और उसके कारण वो जो है ना उसने अपनी एक अलग गृहस्थी भी करके एक संस्था बना रखी थी। उसमें यहाँ का जो ऑनलाइन पैसा था वो अपने आप ले रहा था और यहाँ जो इनकम थी वो उतनी दिखा रहा था। तो मानसिंगा जी ने उससे वापस ले लिया, तो 1 साल के बाद वापस ले लिया। तो ये हमसे बोला तो हमने कहा ऐसा करो, मानसिंगा जी के पैर पकड़ लो, पुराने आदमी हैं, बूढ़े आदमी हैं, तुम्हें क्षमा कर देंगे। इसने जाकर के बॉम्बे में उनसे क्षमा मांग ली। उन्होंने कहा ठीक है चलाओ। फिर उन्होंने इस पर कुछ बकाया निकाल दिया होगा, उससे इनकी दोनों की बात बिगड़ गई। क्योंकि इस संस्था में ये अलग एक समिति है, उसका मैं अध्यक्ष हूँ, उसके नाते मैंने इसके साइन किए थे। बकाया मेरा यहाँ से कुछ लेना देना नहीं है। इसका अकाउंट्स अलग है, पैसा सेफ रहता है। इसका अकाउंट्स का ट्रांसफ़र हमारे अखंड आश्रम ट्रस्ट में होता है जब ज़रूरत पड़ती है तो। और अखंड आश्रम ट्रस्ट का सारा पैसा एकदम नंबर 1 में सबका सब ऑडिट हो करके व्यवस्थित हो करके संस्था के विकास में लगता है। अच्छा, असल में हम लोगों को चोरी करनी होती है तो किससे करें चोरी, ये बताए कोई हमें। चोरी तो कोई दूसरे से करता है ना। हमने चोरी करनी होती, हमने कोई फ्रॉड करना होता, हमने 420 करनी होती तो इतनी बड़ी संस्था खड़ी होती क्या। हमने तो एक एक पैसा जोड़ करके यहाँ लगाया है। अपना पैसा जो निजी मिला वो भी इसी में लगाया है। हमें दक्षिणा में मिला वो भी लगाया, कथा में मिला वो भी लगाया। तो हम किससे फ्रॉड करेंगे। हमने तो लगाने का सोच रखा था, इसलिए लगाते रहे। ये दिनांक 4 दिन को कोर्ट से एक लेटर प्राप्त हुआ। साहिल पिता घनश्याम पटेल ने कोर्ट में प्रतिवाद लगाया था। उस प्रतिवाद के आधार पर कोर्ट ने आदेश दिया कि इन 4 लोगों के विरुद्ध मुकदमा काम कीजिए। जब हमने शांति स्वरूपानंद जी, महावीर प्रसाद मानसिंगा, ओम प्रकाश अग्रवाल और अशोक प्रजापति के खिलाफ प्रकरण पंजीबद्ध हुआ है। इनका कहना है कि हमारे चारधाम मंदिर के पास भक्त निवास है, उस भक्त निवास के कुछ पैसों की हेराफेरी की है। एफआईआर हो गई है, जांच भी चलेगी और कार्रवाई भी होगी। सर जेल पहुंचाया जाएगा? नहीं, ये बेलेबल ऑफेंस है, 419 420। ये जांच पर से प्रतिवेदन न्यायालय पेश किया जाएगा, फिर न्यायालय इसका निर्णय लेगी दोषी कौन है।